अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं दादा होम्योपैथ डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक, इशाल होम्योपैथिक क्लिनिक उकाड़ा से। आज की हमारी होम्योपैथिक रेमेडी का नाम है एफीडरा। ये गले के गदूदों की सोजिश के लिए बहुत ज़बरदस्त दवा है। इसके साथ साथ चूँकि ये गला है, गर्दन है, मरीज़ सुबह सवेरे उठता है, उसको इंतहाई जिस्म के अंदर वीकनेस महसूस होती है, उसकी गर्दन पीछे को मुड़ी हुई होती है और अकड़ी हुई होती है, उसका पूरा जिस्म जो है उसके अंदर शदीद अकड़ाव होता है और वो इंतहाई तकलीफ के अंदर मुब्तला होता है। जब ऐसी गले के गदूदों की सोजिश के साथ ये अलामात टैली करें कि उसकी गर्दन और जिस्म अकड़ा हुआ और पीछे को मुड़ा हुआ हो, तो एफीडरा दवाई है। इसको क्यू में बार बार इस्तेमाल करवाएं, 30 में, 200 में, और अलामात और मरीज़ की कंडीशन के मुताबिक 1 MCM में भी इस्तेमाल वक्तन फ़क्तन करवाएं, ताकि मरीज़ अल्लाह के हुक्म से मुकम्मल शफा याब हो जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि।